प्लांट बेस्ड फूड्स को अगर आप कॉस्ट के नज़रिए से देखेंगे, एंड इस डॉक्यूमेंट्री में भी आपने सुना होगा, दे पुट प्रेशर ऑन द वर्ड होल फूड प्लांट बेस्ड। होल फूड प्लांट बेस्ड मतलब कि इवन आई सजेस्ट यू टू कंज्यूम फूड्स इन इट्स होल फॉर्म, इन इट्स नेचुरल फॉर्म। ठीक है, मैं आपको ये नहीं सजेस्ट करने आया हूँ कि आप मार्केट में जाके प्रोसेस्ड प्लांट बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स खाइए। आप नॉर्मल लेंटिल्स, ग्रेन्स, नट्स, सीड्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ये सब चीज़ें जब कंज्यूम करेंगे, सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ इनएक्सपेंसिव। अगर आप मार्केट में कोई वेजिटेबल्स खरीदने जाते हैं एज कम्पेयर टू इफ यू आर परचेजिंग मटन इन द मार्केट, या सोय प्रोडक्ट्स अगर आप खरीदने जाते हैं, तो सोय प्रोडक्ट्स विल बी मच चीपर देन एनिमल प्रोडक्ट्स। वेजिटेबल्स एंड लेंटिल्स विल बी मच चीपर देन मीट, एग्स। एंड रही बात डेयरी की, so then you can of course get similar nutrition or even better nutrition without hormones from plant-based sources of foods.